अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं क्लिफ्टन अर्बन फॉरेस्ट में एक और अचीवमेंट आपको दिखा रहा हूँ। ये पौधा जो आप देख रहे हैं इसको लोकल ज़बान में कहते हैं खट्टी भिंडी, और ये सिर्फ नंगर पार करके एक छोटे इलाके में ये पाया जाता है। वहाँ से मैं ये सीड लाया था, वहाँ हमने इसको डिस्कवर किया, फिर उसको ढूंढा कि इसका बोटनिकल नाम क्या है। तो इसका बोटनिकल नाम है हिबिस्कस सब्दारिफा। थर में उस एरिया में जहाँ पे ये है, लोग इसकी चटनी बना इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उधर कहा जाता है खट्टी भिंडी। शुक्रिया।